कैला वैसे बत लग रहा। हाँ वैसे बोलो हाँ बोला हाँ बोलिए। मैं बोला सुनाई तो का सुनाई तो हेलो। हाँ जी बोला क्या बोले वाली से सुनाई वाला। ले रहा था एक बोला रहा जोन बोलो मैं सुनाया बोलो अब लास्ट हुआ मैं अभी ना हाँ वो तो का सुनाया ना ये मुन्नू लगा बोले अच्छा हाँ ऐसे उन बोलेगा जोन वो माइकी ना होते मुन्नू लगा पी लिए थे वो लंका रात लंका जो वही छोटका है हेलो चेक। चेक कर हाँ शिव से निवेदन है सब लोग शांति बनाए भी। प्रोग्राम अपना चालू होने जा रहा है। ओके तो ये बताइए जरा जितना ही शांति बनाएंगे उतना ही अच्छा भोजन खाने को मिलेगा। कहा थे इनको खोकी दवाई बताओ तो भाई आदि थोड़ा मुंह में डाल के ऐसे चौंको एकदम खोखी फटा जाएगा। चूको चूसो अब चाहे चूसा चाहे चौंका इतना एक ही है। एक ही इसे पूंछ के खाई लें सर जैसे काफी ना चुकाते काफी गलत हो तो गले ना काहे ना चूसत गले रहा चूसत रहा अरे गलत है सुना पहली बार सुनी भाई ये गले ना आते लेकिन ओकर थोड़ा थोड़ा दर्द दबाई तब ना बर्बाद मुहिम जाए ऐसे खाली मुहिम डाल के कह रहे हैं तो अरे चौका चूसे नहीं ना दांते से क्या बस करो कि उतारा चला खावा दे भूख लगे। चला खा तो सब ने मुंह निकल गया यार 10 बज के भैया बंद करो। तो हो तेरा था को कहा तो हां काम हो गया खत्म हो गया। चिकन चला तो आटा तैयार हो आपका भी हाँ तो बंद कर रहा है नीचे 5 मिनट सोता है ठंडा कर दे तब खावा दे। अब वो गोटी गोटी सोता ही ना खाती है ये यार जवान मना ये कहा था सोता ही है ना तो कह रहा है कार से 5 मिनट ठंडा हुई तो थका यार मालूम आगे उन्होंने कबला था मेरा थका नहीं हो 5 मिनट हम रेस्ट लेते हैं भाई करे और पेट में जाए कब लगी।